बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक और नई वीडियो के साथ पाकिस्तान डिफेंस अपडेट्स में आप तमाम दोस्तों को खुशामदीद कहता हूँ। अमेरिका के F-18 एयरक्राफ्ट को मार गिराए जाने की खबरें कल से गर्दिश कर रही हैं और ये एयरक्राफ्ट पाकिस्तान की सरहद के साथ मार गिराया गया। ईरानी इस्लामी इनकलाब गार्ड कोर के शोबा ताल्लुकात आमा ने यह खबर नशर की कि उनकी जानिब से अमेरिकन F-18 लड़ाका तैयारा मार गिराया गया है। अमेरिका की तरफ से इस बात की तरदीद की गई, लेकिन अब कुछ इस तरह की खबरें भी सामने आ रही हैं कि क्योंकि ये एयरक्राफ्ट पाकिस्तानी सरहद के करीब मार गिराया गया है, इसलिए मुमकिना तौर पर इस एयरक्राफ्ट को गिराने में पाकिस्तानी एयरक्राफ्ट भी शामिल हो सकते हैं। और ये सवाल उठाया जा रहा है कि क्या F-18 को पाकिस्तानी शाहीनों ने गिराया है। पाकिस्तान की समंदरी हदूद और बलूचिस्तान के सरहदी इलाके और चाह बहार के नज़दीक देखा गया तैयारा गिरकर तबाह हुआ था। खबरें इस तरह की गर्दिश कर रही हैं कि पाकिस्तान की जानिब से फौरी और सख्त रद्द-ए-अमल दिया गया और पाकिस्तानी फ़िज़ाइया की F-17 थंडर तैयारों के पायलट ने वाज़िया वार्निंग जारी की कि अगर किसी भी किस्म की दरअंदाज़ी की गई तो फौरी कार्रवाई की जाएगी। इस सख्त पैगाम के बाद सूरत-ए-हाल कशीदा हो गई थी। बाद-अज़ां ईरान की जानिब से शाम को ये दावा सामने आया कि उसने फ़िज़ाई हदूद में दाखिल होने वाले लड़ाका तैयारे को मार गिराया है। ये खबर फ़ौरन ही बैनुल-अक़वामी मीडिया पर भी गर्दिश करने लग गई। बिलख़सूस अल जज़ीरा से भी ये खबर सामने, ताहम इस वाक़े की मज़ीद तफ़सीलात आना और आज़ाद ज़राए से तस्दीक होना अभी बाकी है। लेकिन एक बात कन्फर्म है कि इस वक्त पाकिस्तान के F-17 थंडर लड़ाका तैयारे फ़िज़ा में मौजूद हैं। ख़ास तौर पर बलूचिस्तान और ईरानी सरहद के करीब पाकिस्तान एयर फ़ोर्स की पेट्रोलिंग जारी है। ये बात भी काबिल ज़िक्र है कि अमेरिकन F-18 को जब निशाना बनाया गया तो वो बहराए हिंद में गिरा था। ऑफिशियली पाकिस्तान की जानिब से इस तरह की किसी भी खबर को कन्फर्म नहीं किया गया और ईरान का ही ये दावा है कि उसने अमेरिकन F-18 को मार गिराया है। लेकिन इस खबर से इस बात की पुष्टि होती है कि पाकिस्तान एयर फोर्स इस वक्त हाई अलर्ट पर है और अपनी फ़िज़ाई हदूद की निगरानी के लिए हमा वक्त तैयार है। यही वजह है कि पाकिस्तान एयर फोर्स की जानिब से F-18 लड़ाका तैयारे को वार्निंग देने की खबरें भी सामने आ रही हैं। यानी अगर इस एयरक्राफ्ट को ईरानियन एयर डिफेंस सिस्टम की मदद से गिराया भी गया है तो पाकिस्तान एयर फोर्स भी हाई अलर्ट पर थी और वो भी इस एयरक्राफ्ट को पाकिस्तानी हदूद के करीब देख रही थी और इस एयरक्राफ्ट के पायलट को वार्न किया गया था कि पाकिस्तानी फ़िज़ाई हदूद की खिलाफ वर्जी करने की कोशिश न की जाए वरना नताइज भुगतना पड़ेंगे। आज की अपडेट में इतना ही। मज़ीद अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।